गाड़ी मारुति स्विफ्ट डिज़ायर है। इसमें आवाज़ आ रही थी टाइमिंग चेन की, तो ये मैंने इसकी टाइमिंग चेन खोली तो टाइमिंग चेन में तो इतना वो पंगा था नहीं। इसमें ये देखिए, यहाँ पे एक बोल्ट होता है, यहाँ पे वो लगा ही नहीं रखा किसी ने। इसकी टाइमिंग चेन असल में चेंज हुई थी कहीं पे। ये देखो नया एडजस्टर है, नई चेन है। और इसका ये ऑयल पम्प जो है ये टूटा हुआ निकला इसके। तो वो आवाज़ जो आ रही थी इसमें इंजन ऑयल ही नहीं चढ़ पा रहा था, तो आवाज़ उस चीज़ की थी। कस्टमर परेशान हो गया था टाइमिंग चेन चेंज कराने के बाद भी, और ज़्यादा आवाज़ इसकी थी। ये ऐसे ऐसे हिल रहा था इसमें। ये तो अच्छा हुआ टाइमिंग चेन के अंदर ही नहीं गया है। इसकी नोज़ल होती है जो तेल स्प्रे करती है, वरना कांड ही हो जाता। और नोज़ल का कांड हो भी चुका है।